क्या तुमने भी कभी ये महसूस किया है, जैसे जैसे उम्र बढ़ रही है, जिंदगी का असली स्वाद कहीं खोता जा रहा है। पहले नया साल, त्योहार, बर्थडे एक खुशी का समुंदर लेकर आते थे। अब सब कुछ बस एक और दिन लगने लगा है। वो पहले जैसी मासूमियत, वो हर छोटी चीज में खुश हो जाना, सब कुछ जैसे कहीं पीछे छूट गया है। अब वही लोग, वही जगहें हमारे आसपास हैं, लेकिन वो एहसास अब नहीं बचा। ना किसी चीज में दिल लगता है, ना किसी पल में वो चमक महसूस होती है। शायद हम बड़े नहीं हुए, बस थोड़ा थक गए हैं, अंदर से, खुद से, दुनिया से और उस खुशी की तलाश से जो अब सिर्फ यादों में रह गई है।